गुड, हमने ली इस बार जो गजब का ट्रैक्टर है, पावरफुल ट्रैक्टर। और एक जेसीबी को तो हमने सुला दिया और दूसरी जेसीबी को उठाया और ले चले इसे भरने के लिए। चलो चलते हैं इसे भरने के लिए। ओ गॉड, क्या चलता हमारा ट्रैक्टर और क्या जेसीबी बैठी है अंदर। वाह, धीरे धीरे चलो। ओ गॉड, क्या कर दिया है। चलो धीरे धीरे चल जा रहा हूँ। ये पुल के ऊपर कोई नहीं चढ़िया, तू चढ़िया करे। सोने खाएंगे चपले। वाह, क्या गजब लग रहा है हमारा जेसीबी और डंपर और ट्रैक्टर। वाह, धीरे चलो धीरे। वाह, क्या गजब है, क्या हॉर्न मारता है। टीट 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 पीप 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 पीप। ट्रैक्टर, वाह, क्या देखो क्या छतरी है और दो दो साइलेंसर लगे इसके। देखो और जेसीबी देखो क्या मजे से बैठी है। इसको पता नहीं अभी रेड मरने वाली है वहाँ पे। ये देखो, ये चली हमारी जेसीबी और ये चला है डंपर और ये चला है ट्रैक्टर। वाओ, क्या जेसीबी। ओ गॉड, देखो क्या बड़े बड़े टायर और क्या गजब के टायर है इसके। ब्लू ब्लू टायर है ट्रैक्टर और जेसीबी के। येलो येलो टायर, क्या बड़े क्या छोटे टायर। ओ गॉड, और कौन दिखे तो भी डोली पछड़ा दीजिए। हाँ, एक क्रैक। और इस बार लिया हमने ये जुल्फेरा ट्रक क्रैक ड्राइवर। अरे चुप बुको एरियो जोर लगा लगा। वाओ, और आपको पता है इसका आने वाला डंपर का स्टेशन। ओ गॉड, ये आ गया इसका स्टेशन। ये भरो बेच देंगे हम ट्रैक्टर को और करेंगे सीधा तो जेसीबी को उतारेंगे क्रेन की मदद से। ये देखो, ये आइए भगवान से सीधा लैंड होके। चलो भरो। बस रहने दो, अभी जेसीबी के ऊपर चढ़ने की जगह नहीं रहेगी। फिर क्या करेंगे, फिर झूठ उड़ेंगे फुरे फुरे। चलो रोको हमारी जेसीबी को। ओ वाह, चलो चलते इसे भर खाली करने के लिए। चलो ले चलते हैं। ये देखो, कड़ चढ़ा दिया रोड कड़ बनाए कड़ देख, शायद तक क्रेव होगी नहीं बात कर बड़कुटा बेवड़ी टायर नीचे भी तक बाजी नहीं ऐसा चल कर कौन सोच नहीं चला बाकी। वाओ, तो गोसो भर के लेके आए हम दे धनादन और चली हमारी जेसीबी। ये देखो, तो बड़ी रोड पहुंच गई। ओ गॉड, ये देखो, ये हमारी जेसीबी और ये देखो क्या डंप ट्रैक्टर को भर के लेके आई है
वो ड्राइवर हो रहा है चूतिया भूतिया और हो गया है बेवड़ा। ओगो ड्राइवर का दिमाग हो गया है खराब और हमारी जीसीबी खो दिया है पाल्टी और ड्राइवर हो गया है बेवड़ा। इसे टका वो ये पड़ा कैरी कर जीसीबी हाँ यार टायर गाड़ी में कटाड़ा बस चलो हाड़ी चल सही रख पुली जाओ पलटी को आदमी सही रख मिल जिन ओ गॉड ये देखो ये वाओ क्या गजब की जीसीबी वो क्या गजब का ट्रैक्टर वाओ ओ गॉड नाइस योर ट्रैक्टर बार बार खा रही है जीसीबी पलटी और जीसीबी को लेंगे हम सीधा ऊपर से। माटप कटे ये देखो क्या लुक मारती है हमारी जीसीबी धीरे धीरे चला रहा हूँ। चलो थोड़ा थोड़ा तेज चलाओ धुआं को ये डोरी डोरी में चढ़ा थोड़ी और कुछ बुक था रही है। वाओ क्या जीसीबी क्या डंपर ओ नाइस योर डंपर जीसीबी वाओ। अरे तू जो भूको रे मान जान थोड़ो कन शाबा झूठ पड़ी बाहर मोरे में वाओ ओ गॉड देखो चल भाई चल भाई वाओ ये हमारे जीसीबी को खा दिया पलटी और जीसीबी ट्रैक्टर लेके हो गया फरार। आगे ले चलो पहले क्या कर रहे हो बेवड़ा हो गया के चलो बैग दो और कर दो इसे खाली करो खाली।